मुझे पीछे से किसी के चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। मैं ये देखकर बहुत ही डर गई कि कुछ आतंकवादी जीप से हमारा पीछा कर रहे थे। उनमें से एक ने चिल्लाते हुए कहा, फौरन अपनी बस रोको। बस में बैठे सभी पैसेंजर बहुत डर गए, लेकिन ड्राइवर बस इस तरीके से चला रहा था कि जैसे कुछ भी नहीं हुआ हो। कुछ ही देर में आतंकवादी जीप बस के साइड में चलाने लगे और बार बार ड्राइवर को बस रोकने के लिए कहने लगे। पर जब ड्राइवर ने कुछ रिस्पॉन्स नहीं दिया तो उन्होंने कई बार हवा में फायरिंग की। जब इससे भी बात नहीं बनी तो उन्होंने ड्राइवर पर ही फायरिंग कर दी। पर सभी ये देखकर चौंक गए कि बुलेट्स ड्राइवर को छूते ही गायब हो गई। तुमने ये देखा अनीता? आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? आगे की कहानी देखने के लिए हमारे चैनल पर विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।